सुन रहा था। उसके बाद जब उसने अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ा तो फायर की आवाज़ हो गई। मैं समझा क्योंकि हमारी माइक ख़राब थी, मैं समझा शायद क्योंकि मैं ही ठीक करता था, मैं समझा मत माइक ख़राब हो गई या उसका मत ये कुछ फट गया, उसी की आवाज़ आ गई। हमने बस सीरियसली नहीं लिया। लगता है ये प्लानेड है क्योंकि इसको पता था, क्योंकि इमाम साहब सैटरडे के रोज़ घर जाते हैं। लेकिन एक तरफ बारामूला में पूर्व पुलिस अधिकारी की गोली मारकर आतंकियों ने हत्या की, लेकिन एक ऐसा ही आतंकी हमला हुआ है पुंछ में डेरा की गली में, जहां पर 4 जवान शहीद हो गए हैं। और ऐसे में जहां सर्च ऑपरेशन लगातार जारी है। हमारी सहयोगी कोमल लगातार हमारे साथ यहां पर बने हुए हैं, नजदीक से नजर बनाए हुए हैं घटनाक्रम पर। कोमल, कुछ और 3 नागरिकों की संदिग्ध हालत में मौत भी हुई है, क्या बताया जा रहा है इस पूरे सर्च ऑपरेशन के दौरान? अब तक की क्या डेवलपमेंट? देखिए प्रशांत, सबसे पहले इस समय जो तैयारी चल रही है उन 4 जवानों को श्रद्धांजलि देने की, और ये हर आंख नम है। आज उन 4 जवानों के जो परिवार वाले हैं, आज वो दुख है। कहते हैं चोट जिसे लगती है दर्द का एहसास उसी को होता है। आज जो उनको दर्द हो रहा है वही दर्द राजौरी पुंछ के स्थानीय लोगों को भी हो रहा है, क्योंकि इन लोगों से हमारी बात हुई। हम जहाँ भी गए, जहाँ भी हम बैठे, जहाँ भी कवरेज के दौरान हम लोग गए, हर कोई स्थानीय लोग यही कह रहे थे कि बेहद गलत हुआ है, बहुत गलत हुआ है। उन 4 जवानों की जान गई है। अभी बीजी का हमले में जो 5 जवान शहीद हुए थे 20 अप्रैल को, उनकी शहादत को नहीं भुलाया था इन स्थानीय लोगों ने। आज भी वो याद करते थे। हमें याद है कि बीजी में जब हमला हुआ था तो उन दिनों ईद थी और स्थानीय लोगों ने अपने घरों में खाना तक नहीं बनाया था। और यहाँ पर भी कुछ ऐसा मंजर देखने को मिला। जिस दिन 21 दिसंबर को यह हादसा हुआ था, यह हमला हुआ था, यहाँ के स्थानीय लोगों ने खाना तक नहीं खाया था। और ये सबसे खास बात भी है कोमल, जो आप कह रही हैं, श्रद्धांजलि उन जवानों को दी जा रही है, लेकिन इधर बारामूला में जिस तरह से एक बार फिर कायराना हरकत हुई है, ये सबसे खास बात है। और खास बात ये कि जब ये पूर्व पुलिस अधिकारी मस्जिद में अजान देने गए थे, उस वक्त आतंकियों ने गोली मारी और उनके साथ उनके भाई भी मौजूद थे। एक बार फिर आपको सुनाते हैं बतौर चश्मदीद उनके भाई क्या कहते हैं, किस तरह से इस पूरी आतंकी वारदात को अंजाम दिया गया। अजान सुन रहा था। उसके बाद जब उसने अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ा तो फायर की आवाज़ हो गई। मैं समझा क्योंकि हमारी माइक ख़राब थी, मैं समझा शायद क्योंकि मैं ही ठीक करता था, मैं समझा मत माइक ख़राब हो गई या उसका मत ये कुछ फट गया, उसी की आवाज़ आ गई। हमने बस सीरियसली नहीं लिया। लगता है ये प्लानेड है क्योंकि इसको पता था, क्योंकि इमाम साहब सैटरडे के रोज़ घर जाते हैं। रिफत हमारे सहयोगी लगातार हमारे साथ बने हुए। रिफत, उनके भाई ये कह रहे हैं कि अजान देते वक्त उन्हें गोली मारी गई है, लेकिन लगातार इस बात को सामने भी लाया जाता है कि ये ईमान धर्म के लिए इस तरह का काम कर रहे हैं, आतंकी वारदात को अंजाम दे रहे हैं तो अपने ईमान धर्म के लिए कर रहे हैं, लेकिन ये एक्सपोज हो रहे हैं इस तरह से जब अजान करते वक्त एक पूर्व पुलिस अधिकारी को गोली मार दी गई। कोई बात अब सामने आ पाई है जो स्थानीय लोग कह रहे हैं, उनके भाई कह रहे हैं, परिवार के लोग कह रहे हैं? देखिए प्रशांत, जिस तरीके से ये मामला सामने आया है, जैसा मैंने कहा कि मस्जिद जो है अल्लाह का घर है, और अगर अल्लाह के घर में किसी को गोली मार दी जाएगी, और इस्लाम में मना कर दिया गया है किसी भी इंसान का कत्ल करना। कहते हैं अगर एक इंसान का कत्ल कर दिया गया तो वो इंसानियत का कत्ल है। तो उससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये मामला जो सामने आया है ये कितना गंभीर है और इसके क्या जो है माने हैं। तो लेकिन जिस तरीके से मैंने कहा कि कहीं ना कहीं जो ये मिलिटेंट है वो कहीं ना कहीं अपनी प्रेजेंस दिखाना चाहते हैं, वो कहीं ना कहीं खबरों में रहना चाहते हैं, क्योंकि एक और मामला भी है कि कोई और पुलिस वाला जो है, क्योंकि काफ़ी सारे पुलिस के लोग जो है वो एंटी मिलिटेंसी ऑपरेशंस में काम करते हैं, मिलिटेंटों के खिलाफ जो एनकाउंटर करते हैं। हो सकता है कि उनको एक डराने की कोशिश हो, उनको ये बताने की कोशिश हो कि वो एंटी मिलिटेंसी ऑपरेशंस में हिस्सा ना लें, या ये मैसेज देने की वो कोशिश कर रहे हो कि देखिए अगर आप रिटायर हो जाते हैं तो हम आपको घर में भी मार सकते हैं, या जहाँ पे भी होंगे, चाहे मस्जिद में भी होंगे, वहाँ मार सकते हैं। तो ये काफ़ी चीज़ें हैं जो अभी बाकी डिटेल में आएंगी, लेकिन जैसा कि आपको जो हम दर्शक हमें देख रहे हैं उनको मैं बता दूं कि ये एक रिटायर्ड एसएसपी थे, ये घाटमुल्ला बारामूला में रहते थे और ये 2012 में रिटायर हुए थे, और अब ये घर में थे और अक्सर ये सुबह अजान देते थे मस्जिद में, और सुबह जो फजर की नमाज होती है ये अंधेरे में ही जो है अजान होती है। तो ये अजान दे रहे थे तकरीबन मान लीजिए कि 6:30 का टाइम, 6 साढ़े 6 के बीच में, और उसी टाइम जो है इनको गोलियां मार दी गई। उसके बाद जैसे इसके भाई ने कहा कि
रोने की आवाज़ आई, यानी कि लोगों को पता चला होगा कि हुआ क्या। उसके बाद इसको हॉस्पिटल ले जाया गया, लेकिन वो जख्मों की ताब ना लगाकर दम तोड़ बैठा। पूरे एरिया को घेरे में लिया गया है, चप्पे चप्पे की तलाशी की जा रही है। हालांकि अभी किसी संगठन का नाम जो है वो सुरक्षा बलों या पुलिस ने नहीं बताया है, लेकिन पुलिस अब मामले की इन्वेस्टिगेशन कर लेगी। लेकिन एक चैलेंज जरूर बना है अब एक और सिक्योरिटी फोर्सेस के लिए